क्या आपके भी घुटनों में दर्द रहता है, ठीक है ना, उसके लिए आप हमको बोलते हो कि हम एक्सरसाइज करते हैं, ठीक है ना, पर बोलते हो कि हमारे घुटनों में आराम नहीं पड़ रहा, ठीक नहीं हो रहे, पर उसके लिए हम एक गलती करते हैं, बहुत बहुत बड़ी बड़ी गलती करते हैं। क्या करते हैं कि हम बैठे बैठे ऐसे चलाते रहेंगे पैरों को। ये तो भैया बहुत गलत एक्सरसाइज है, समझो ना। इससे तो घुटनों में पहले ही सूजन है, और ऐसे कर करके और फ्रिक्शन कर करके और आप सूजन बढ़ा रहे हो, तो घुटने सही, इससे बढ़िया करो ही मत। करोगे तो घुटनों में दर्द होगा ना। तो इसलिए आप ये एक्सरसाइज नहीं करनी है। आपने कौन सी एक्सरसाइज करनी है, सबसे बेहतरीन एक्सरसाइज बताऊंगा, ये ऐसे चलाओ तो ये एक्टिव मूवमेंट एक्सरसाइज होती है, समझो ना। ये तो नहीं करनी होती, ये अलग केस में करनी होती है, ठीक है ना। आपने क्या करनी है, बस एक सिंपल सी एक्सरसाइज है। दोनों पैरों को आप इकट्ठे भी उठा सकते हो, ठीक है ना, ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं, ऐसे। और सिंगल सिंगल उठाओगे तो बहुत बढ़िया। तो आपने ये एक्सरसाइज कर रहे हैं, ना कि ये एक्सरसाइज। आपकी ये गलती है, इसी वजह से आपके बैक घुटनों का पेन ठीक नहीं होता।